हमें समझना सिर्फ इतना सा है इस कहानी से दोस्तों, सिर्फ इतना सा कि असल में आपकी सारी दिक्कतें, आपकी सारी प्रॉब्लम्स, आपकी सारी कंप्लेंट्स उस जूते की तरह है, वो असल में है नहीं। आप ही उन्हें पहनकर घूम रहे हो उस उम्मीद में कि जिस दिन ये उतारेंगे सब ठीक हो जाएगा। असल में वो दिक्कतें हैं नहीं। और जब ये बात समझ में आई तो अंदर से एक शुक्रिया निकला कि जितना मिला है ये भी कम नहीं है। हम कहाँ कंप्लेनों में अटके रहते हैं, जितना दिया गया क्या वो कम है? मत देख कि जिंदगी में कितने पल हैं, ये देख के हर पल में कितनी जिंदगी है।